नमस्ते पेरेंट्स। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एलकेजी क्लास के लिए वर्कशीट, जिसमें हम आज करेंगे साउंड ऑफ ई। इससे पहले मैंने करवाई थी साउंड ऑफ ए। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई। जैसे सबसे पहले है पी ई एन पेन, टी ई एन टेन, एच ई एन हैन, एल ई जी लेग, एन ई टी नेट, डी ई एन डेन, एम ई एन मैन, एस ई टी सेट, जे ई टी चैट, आर ई डी रेड। ये मैंने कुछ वर्ड्स बनाए हैं, इससे और भी कई वर्ड बनते हैं। अभी हमने इतने ही बनाए हैं। बच्चे को इतने भी पहले रिवाइज कराएंगे, अच्छी तरह से उसको बार बार लिखवाएंगे, जिससे उसको अच्छी तरह ये लर्न हो जाए। फिर ये साउंड ऑफ ई के जो वर्ड जब याद हो जाएंगे तो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, वो है लुक एंड मैच द वर्ड्स। ये मैंने पिक्चर्स बनाई हैं, इधर उनके साउंड ऑफ ई के कुछ वर्ड्स बनाए हैं, उसके साथ हमने इनको मैच करना है। जैसे ये है एच ई एन हैन, तो हैन देखेंगे कहाँ पे है, ये हैन है तो हैन के साथ ऐसे मैच करेंगे। आगे है पी ई एन पेन, तो पेन कहाँ है, तो ये है पेन के साथ ऐसे मैच करेंगे। आगे है टी ई एन टेन, तो टेन कहाँ है, यहाँ है टेन। आगे है डी ई एन डेन, तो डेन यहाँ बनी हुई है तो इसके साथ इसको मैच कर देंगे। आगे है एल ई जी लेग, तो लेग यहाँ बताई हुई है तो लेग के साथ इसको मैच करेंगे ऐसे। तो नेक्स्ट है एन ई टी नेट, तो नेट को इसके साथ मैच कर देंगे। ये देखिए, इस तरह बच्चे को पहचान हो जाएगी और बच्चा प्रैक्टिस करके इसको मैच करेगा पढ़ के। तो नेक्स्ट जो मेरा क्वेश्चन है वो है फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ बच्चे ने खुद ही वर्ड्स बनने हैं, इसमें सब में ई ही आना है, तो बच्चा पढ़ के इसको लिखेगा तो उसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। जैसे पी ई एन पेन, एच ई एन हैन, डी ई एन डेन, जे ई टी जेट, एल ई जी लेग, एन ई टी नेट, एस ई टी सेट, आर ई डी रेड। ये इस तरह बच्चा साथ में लिखता जाएगा। और पेरेंट्स बच्चा जब भी लिखे तो उसको बोलना है कि हाँ आप साथ में रीड भी करते जाओ, जिससे बच्चे की बोलने की जान बनेगी। उसको पता चलेगा कि बोल बोल के वो बच्चा अच्छी तरह उसको स्पेलिंग लर्न हो जाएंगे। जब भी वो लिखे तो उसको बोलना है कि साथ में आप उसको रीड भी करते जाओ। जैसे पेन, हैन, डेन, जेट, लेग, नेट, सेट, रेड। ये हो गए हमारे फिल इन द ब्लैंक्स। नेक्स्ट जो मेरा क्वेश्चन है वह है टिक द करेक्ट ऑप्शन। यहाँ पिक्चर बनी है, साथ में मैंने दो ऑप्शन दिए हैं, तो बच्चे ने देखना है कि कौन सा सही है, उसके ऊपर टिक लगाना है। जैसे ये नेट बनी है तो यहाँ नेट भी लिखा है, डेन भी लिखा है, तो बच्चे ने नेट के ऊपर ऐसे टिक लगाना है। आगे है 10 लिखा हुआ, तो हैन की भी स्पेलिंग लिखी है, 10 के भी लिखे हैं, तो बच्चे ने 10 को टिक करना है। नेक्स्ट है ये रेड कलर है, तो बच्चे ने इसको देखना है, ये बी ई डी बैड, आर ई डी रेड, तो ये क्या है रेड, तो रेड को बच्चा टिक करेगा। आगे है पेन बना हुआ, तो यहाँ डी ई एन डेन, पी ई एन पेन, तो यहाँ पेन को बच्चे ने टिक करना है। ये थी मेरी छोटी सी वर्कशीट, जिसमें थी साउंड ऑफ की ई की हमने आज। इस तरह आप बच्चे को घर में करवा सकते हैं और बच्चा साउंड ऑफ ए और साउंड ऑफ ई रिवीजन करके सीख सकता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।